नज़ला, जुकाम, खांसी, सीने के प्रॉब्लम्स, साइनस, अब इनमें से कोई भी बीमारी आपको कभी डिस्टर्ब नहीं करेगी। अस्सलाम वालेकुम, आप हमारा YouTube चैनल देख रहे हैं राना माजिद पकवान हिकमत के साथ। आज हम आपके सामने हाजिर हुए हैं एक छोटी सी माजून लेके, जो कि हमने खुद तैयार की है। ये माजून आप देख रहे हैं हमारी स्क्रीन पर। नाज़रीन, ये माजून हमने हर्बल चीज़ों से तैयार की है। हम इसका नुस्खा भी आपके साथ शेयर करेंगे और आपको इसकी सारी डिटेल बताएंगे। तो सबसे पहले हम आपके साथ कुछ बातें शेयर करें। ऐसे है कि जैसे ही सर्दियां शुरू होती हैं तो हमारे बच्चों को, बुजुर्गों को, बड़ों को नज़ला, जुकाम, खांसी और अजीब सी प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं। जाहिर है कि आपकी बॉडी में इम्यूनिटी कम होती है, तो वायरल इन्फेक्शन जो होते हैं वो आप पर हमलावर होते हैं। तो उनके लिए हमने एक नुस्खा तैयार किया है, हमने एक माजून तैयार की है। ये माजून ऐसी है कि जो आपकी इन सारी प्रॉब्लम्स को जड़ से खत्म कर देगी। ये माजून अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये आपको वक्ती रिलीफ नहीं देगी, आपके सीने के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, आपके लंग्स हैं, उनको ताकतवर करेगी, उनको स्ट्रॉन्ग करेगी। और स्पेशली अगर आप सिगरेट पीते हैं तो उसके लिए तो ये बहुत ही शानदार चीज़ है। आपके लंग्स को इतना क्लीन करेगी कि ये बिल्कुल नॉर्मल पोजीशन पे आ जाएंगे। तो आइए हम आपको बताएं कि ये करती क्या है। ये बलगमी खांसी, खुश्क खांसी, नज़ला, जुकाम, चेस्ट इन्फेक्शन, दमा और गले का वर्म, उसके अलावा साइनस प्रॉब्लम, ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए हम ये माजून आपको बताएंगे कि कैसे तैयार करनी है। तो सबसे पहले हम आपको बताएं कि इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं, जिनमें आपको बताएं कि बादियान खताई, पिपला मूल, काकड़ा सिंगी, कस्ते शीरी, फिलफिल तराज, गुल बनफशा, गुल गौज़बान, उसके अलावा गुल गाफिस, ये गुल गाफिस है, और उसके अलावा शक्कर तिगाल। ये वो चीज़ें हैं जो हमने इस माजून के अंदर इस्तेमाल की हैं। और साथ हमने क्या किया है कि इसके अंदर हमने शहद इस्तेमाल किया है। तो आपको बताएं कि ये सारी चीज़ें जो हैं, बादियान खताई फेफड़ों के लिए, पिपला मूल सीने के खिंचाव के लिए, काकड़ा सिंगी ये वायरल इन्फेक्शन जो भी होता है उसके लिए इस्तेमाल होती है। कस्ते शीरी ये नेचुरल एंटीबायोटिक है। उसके साथ फिलफिल दराज ये सीने के अमराज के लिए बहुत मुफीद है। गुल बनफशा नज़ला जुकाम के लिए बहुत मुफीद है। गुल गाफिज ये दमा और सांस की नालियों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। और उसके साथ शक्कर तिगाल, नाज़रीन ये जो साइनस प्रॉब्लम होती है, ये नाक की हड्डी से यहाँ माथे तक जो प्रॉब्लम्स हैं, ये कोई भी वर्म हो, सोजिश हो, तो उसके लिए शक्कर तिगाल इस्तेमाल होती है। तो शहद जो है वो आप जानते हैं कि तिब्बे नबवी से साबित है कि बहुत ही शानदार चीज़ है। तो ये करना क्या है, हमने ये सारी चीज़ें 20-20 ग्राम ले लेनी है और उसके साथ 200 ग्राम जो है वो हमने शहद ले लेना है। ये सारी चीज़ें आसानी से पंसार स्टोर से मिल जाती हैं, आप वहाँ से ये सारी चीज़ें लेंगे। कोशिश करें कि अपने हाथ से कूट कर बारीक करें। अगर ये सहूलत मैसर ना हो तो फिर आप ग्राइंडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्राइंडर के इस्तेमाल से ये बारीक करेंगे। जब ये बारीक सफूफ हो जाएगा तो आप उसको स्टेन करेंगे। स्टेन करने से और ज़्यादा बारीक सफूफ आपके पास आ जाएगा, तो वो उसकी असल चीज़ होगी। इन्फेक्शन, बुज़ुर्गों में दमा होता है, गले का वर्म होता है, तो ये एक कॉमन बीमारी है जो हमारे यहाँ नॉर्मल चलती है। सर्दियों में बच्चों के नाक बंद नहीं होते, बहते रहते हैं, खांसी बंद नहीं होती। रात को बच्चे सोते हैं तो खांस कर उनका बुरा हाल हो जाता है। तो मेरे घर में जो प्रॉब्लम मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो यही है कि मेरे अपने छोटे बेटे को ये प्रॉब्लम आई और मैंने उनको मेडिसिन लेके दी, लेकिन किसी भी मेडिसिन से उसको आराम नहीं था आ रहा। उसकी चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से उसको ये प्रॉब्लम आ रही थी। तो फिर मैंने क्या किया कि मैंने उसके लिए ये नुस्खा तैयार किया जो कि मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। ये आजमूदा नुस्खा है, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि मैं किसी से देखकर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो ये आप सामने एक पाउडर देख रहे हैं, ये आपके सामने एक पाउडर है। ये बहुत ही शानदार चीज़ है। मैं आपको ये मशवरा दूंगा कि आप ये पाउडर अपने घर में लाजमी बनाएं, ताकि आप अपने घर वालों के, बच्चों के, बड़ों के, बुज़ुर्गों के, अगर किसी का भी चेस्ट इन्फेक्शन का कोई इशू है, नाक का इशू है, नज़ला ज़ुकाम है या केरा है, तो वो बिल्कुल इससे ठीक हो जाएगा। तो हम आपको बताएं कि ये बनता कैसे है, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हमने ऐड की हैं। तो
तो आपको हम बताएं कि इसके अंदर सबसे पहली जो चीज़ हमने ऐड की है वो है बादियान खताई। बादियान खताई हमारे घरों में नॉर्मल गरम मसाले में भी यूज़ होती है, अक्सर बिरयानी में डाली जाती है। तो ये इसका काम क्या होता है कि ये खांसी और फेफड़ों के वर्म के लिए इस्तेमाल होती है। और उसके साथ दूसरी जो चीज़ इसके अंदर हमने ऐड की है वो है पिपला मूल। तो हम आपको साथ साथ ये भी बताएंगे कि जो चीज़ें हम इसके अंदर ऐड करते हैं उनका मकसद क्या है, ताकि आपको इसका पता चले। सीने का खिंचाव, खराश, जोड़ों के अमराज के लिए ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। ये जो सर दर्द करता है, पट्ठों का खिंचाव आता है, ये इससे बिल्कुल ठीक हो जाता है। तीसरी जो इसके अंदर हमने चीज़ ऐड की है वो है काकड़ा सिंगी। वायरल इन्फेक्शन जैसा कि इस दफ़ा बारिशें कम हुई हैं, बारिशें कम होने की वजह से हमारे यहाँ अक्सर वायरल इन्फेक्शन आ जाती है। तो वो एक से दूसरे को तीसरे से ऐसे ही लगती रहती है। तो वायरल इन्फेक्शन में ये बहुत ही शानदार चीज़ है काकड़ा सिंगी। वायरल इन्फेक्शन कोई भी हवा के अंदर जो शामिल हो जाता है उसके लिए ये बहुत ज़बरदस्त इम्यूनिटी पैदा करती है और उसको ये रोकती है। तो तीसरी चीज़ के अंदर आ जाती है कस्ते शीरी। नाज़रीन, कस्ते शीरी जो है ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। ये नेचुरल हर्बल एंटीबायोटिक है जो कि हम इस्तेमाल करें हमारी पूरी बॉडी के अंदर किसी भी किस्म की बीमारी के साथ लड़ने में ये ताकत देती है, लड़ने की अफादियत रखती है। और कहीं भी इन्फेक्शन हो, एंटीबायोटिक आप नॉर्मली जानते हैं कि जिस्म में कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम आ जाए तो डॉक्टर्स एंटीबायोटिक देते हैं। उसका काम ये होता है कि वो आपकी पूरी बॉडी में कहीं भी कोई मसला है तो वो उसको ठीक करता है। तो सेम यही काम कस्ते शीरी करती है। तीसरी इसके आगे जो हमने इसके अंदर ऐड की है वो है फिलफिल दराज। फिलफिल दराज नाज़रीन, सीने के जितने भी अमराज हैं, चस्ट जकड़ जाती है। तो नाज़रीन, ये जो माजून तैयार होगी ये बहुत ही शानदार माजून होगी। इस्तेमाल कैसे करनी है कि 1 टीस्पून मॉर्निंग में और 1 टीस्पून इवनिंग में, और इवनिंग में आपने 1 टीस्पून इस्तेमाल करनी है। कोशिश करें कि रात को सोने से पहले आखिरी खुराक आपकी ये माजून हो, उसके बाद कुछ खाएं ना, और नीम गर्म करने के साथ लेंगे तो बहुत ही शानदार रिजल्ट होगा। तो ये अगर आप 10 से 15 दिन इस्तेमाल कर लेते हैं तो यकीन करें कि ऐसा शानदार आपको रिजल्ट आएगा कि आप हमेशा दुआएं देंगे। बहुत अच्छी चीज़ है ये। हर किस्म की बलगमी खांसी, खुश खांसी, नज़ला, जुकाम, चेस्ट इन्फेक्शन, दमा, गले का वर्म, ये बच्चों से लेके बड़ों तक सबके लिए बहुत मुफीद है। ये आप इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके लंग्स को, आपके अंदर सोजिश को इतनी अच्छे तरीके से ख़त्म करेगा कि दोबारा आपको जल्दी ये प्रॉब्लम नहीं होगी। नाज़रीन, इसमें जो सारी चीज़ें हमने आपको बताई हैं ये हर्बल हैं। डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर्स हमें मेडिसिन लिख के देते हैं। खांसी का सिरप होता है, उसमें आपके लिए एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल करवाते हैं, स्टीरॉइड होते हैं। यकीनन आप जानते हैं कि वो आपकी सेहत के लिए इतने अच्छे नहीं हैं। इसलिए हमने सोचा कि हम आपके साथ ऐसा नुस्खा शेयर करें कि जो इस्तेमाल करें और उसका कोई साइड इफेक्ट भी ना हो और उसका रिजल्ट देर पा हो। तो ये आप इस्तेमाल करें, बहुत अच्छी चीज़ है। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।